सौराष्ट्र ट्रैक्टर एंड ट्रैक्टर कंपनी वालों ने क्या ही गजब का दिमाग लगाया है दोस्तों। इनकी स्टीयरिंग देखिए, बिल्कुल सादा और सिंपल है। देखने में बिल्कुल नहीं लगेगा कि ये पावर स्टीयरिंग है, लेकिन भाइयों ये पावर स्टीयरिंग है जिसपे ना ही प्रेशर जैक है ना ही प्रेशर पंप है। बिल्कुल ही बड़ी सिंपल और सादा स्टीयरिंग है, जिसे घुमाने पे बिल्कुल ही बड़ा ही ये स्मूथ ऑपरेट होता है दोस्तों। और इसमें जो भी जुगाड़ है वो ट्रैक्टर के अंदर ही कर रखा है। यदि दोस्तों आपको हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।